अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक और न्यू नुस्खा लेके आई हूँ जिससे आपकी गले की खांसी, गले की खराश, आपकी बलगमी खांसी, किस किस्म की भी खांसी होगी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ठीक है, बहुत ही ज़बरदस्त टोटका है, आप इसे ज़रूर अप्लाई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपने ये बनाया है और ये ट्राई किया है तो ये कैसा बना है। ठीक है, ये नानी दादी के ज़माने में बनाया जाता है और ये बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त टोटका है। ये मेरी खाला बनाती हैं, जो मेरी सासू माँ है वो बनाती हैं, तो आज वो बना रही थी। हम हमेशा रोज़ सर्दी में बना के रखते हैं अपने लिए, तो आप भी ये पूरी सर्दियों के लिए स्टोर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए जी तो बताते हैं हम आपको कि ये नुस्खा कैसे बनना है। बहुत ही जल्दी और झटपट बनने वाला ये नुस्खा है। सबसे पहले लेना है आपने ये इलायचियाँ ले ली, मोटी इलायची जो होती है अक्सर गरम मसाले में भी हम यूज़ करते हैं, ये आपने लेनी है। ठीक है, इसके बाद हमने लेना है आटा जो हम गंदम का आटा घर में हम यूज़ करते हैं वो हम लेंगे। जो गंदम का आटा होता है हम घर में यूज़ करते हैं वो हमने लेना है। वो हमने तवे पे ऐसे, तवा हमारा जब अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो उसके ऊपर हम ये आटा जो है हमारा उसको हम अच्छी तरह से रख देंगे। इस तरह से हम इसको रखना है, थोड़ा थोड़ा पतला पतला करके आपने इसको रख देना है। और आँच आपने, जब तवा हमारा गर्म हो जाएगा तो आँच हमने क्या करना है, मीडियम कर देनी है। ठीक है, उसके बाद इस तरह से आपने अपनी जो इलायची है सारी वो इस आटे के ऊपर आपने रख देती है। ठीक है, ये हम गंदम का आटा यूज़ कर रहे हैं जो आम आप लोग अपने घर में इस्तेमाल करते हैं। ये बहुत आसान टोटका है, आप इसे ज़रूर बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि कैसा बना है। ठीक है, देखिए जी इस तरह से हमने रख दी है इलायची। उसके बाद हमने डबल तय लगानी है उसके ऊपर, आटा हमने और इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा, इलायची हमने बिल्कुल कवर कर देनी है। ठीक है, उसके बाद जो आँच होगी वो बिल्कुल हम लो कर देंगे। आँच अपनी लो करनी है और देखेंगे अब जो है हमारा आटा वो नीचे से ब्राउन होने शुरू हो गया है। जब तक ये मुकम्मल ब्राउन नहीं हो जाता आपने इसको ऐसे ही छोड़ देना है। देखें ये ऊपर से भी ब्राउन हो गई, अंदर से ये हमारी जो इलायची है वो अच्छी तरह से जो है वो पक गई होनी है। इनको हम एक अलहदा बर्तन में उतार लेते हैं। ये देखें जी, अब जो आपने इलायची अलहदा उतार ली है उसमें से आपने ये जो देखें जी बीज जो है वो आपने अलहदा कर लेना है। ठीक है, जो इसमें से बीज निकलेगा वो आपने अलहदा रख लेना है। बीज आपने अलहदा रखना है, सारा बीज आप अलहदा कर लेंगे इसका, जो अंदर प्यारे प्यारे दाने होते हैं। ठीक है, इनका हमने इस्तेमाल करना है। ये देखिए ये बिल्कुल प्यारा प्यारा हमारा हो चुका है। अब हम इसको पीस लेंगे, अच्छी तरह से बिल्कुल पीस लेना है। इसमें हमने चीनी भी ऐड करनी है। ठीक है, ये कड़वी होती है बहुत ज़्यादा तो इसलिए हम इसमें चीनी ऐड कर रही हैं। हस्बे ज़ायक़ा हम इसमें चीनी ऐड करेंगे क्योंकि हमने बच्चों को भी देनी होती है, बड़े भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, इसलिए हम आप इसको ग्राइंड कर लेंगे। हमारे पास लाइट गई हुई है काफ़ी देर से तो इसलिए हम इसको रवायती तरीके से ही बना रहे हैं। लेकिन ये बिल्कुल हमारा जो मैदा टाइप वो बन चुका है। बहुत अच्छी तरह से आपने इसको ग्राइंड करना है। ये हमारा तैयार हो चुका है, आप ही बनाइएगा और मैं बताइएगा कि ये कैसा बना है। ठीक है, ये आपने इस्तेमाल कैसे करना है, एक चुटकी पर आपने छोटे बच्चों का देना है और बड़े बड़े बच्चों को 9 से जो आगे एज के बच्चे हैं उनको आपने 1 चम्मच देना है। ठीक है, ये देखिए जी हमारा रेडी हो